लोगों को खर्राटे कम करने के उपाय बताऊंगी। खर्राटा एकदम से खत्म हो जाएगा। हमारी सभी महिलाएं एवं पुरुष खर्राटे से घबराते हैं क्योंकि इससे दूसरों को नींद नहीं आती है। तो खर्राटे आप कैसे कम कर सकते हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगी। आप ध्यान से मेरा वीडियो देखिए। आप 1 चम्मच सौंफ ले लीजिए, 1 चम्मच जीरा ले लीजिए, 5 छोटी इलायची और 1 चुटकी हल्दी। 1 गिलास पानी में इसे खौलाइए और फिर उसके बाद छान के ग्लास में भर लीजिए और सिप सिप करके पीजिए। रात के समय आपकी जो है मुंह से लेके आपकी चेस्ट तक की पूरी आपकी जो नस होती है ऑक्सीजन की नली वो बिल्कुल से खुल जाएगी और आपका खर्राटा आना बिल्कुल बंद हो जाएगा। मेरा ये उपाय आप करके तो देखिए, आपको फायदा होगा। नमस्ते।